फ्रेंड्स, आपके सामने एक रेफ्रिजरेंट लुब्रिकेंट है जो कि कंप्रेसर ऑयल है और ये एम कैट कंपनी का है। ये जो कंप्रेसर ऑयल है लगभग जितने भी गैस हम सिस्टम में यूज़ करते हैं, उन सारे गैसों में ये यूज़ हो जाते हैं। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ, किसी का काम आ जाए। तो आपको दिखा देते हैं कौन-से गैसों में ये यूज़ कर सकते हैं। कौन से गैसों के साथ ये यूज़ कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मेंशन है। यहाँ पर मेंशन है 134, 404, 507, 407 और 410। तो जितने भी हम गैस यूज़ करते हैं सिस्टम में लगभग सारे गैसों के साथ ये कंप्रेसर ऑयल यूज़ हो जाता है। तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है कि एक ऑयल ही हम जितना भी गैस यूज़ करते हैं सिस्टम में वो काम में आ जाता है ये ऑयल। अगर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।